हेलो एंड वेलकम दोस्तों आज जो है हम लोग यहाँ पे आपके सामने एक बॉक्स है जिसमें लिखा है जेनफोन जूम। तो दोस्तों मेरा एक दोस्त जो है ये परचेस किया है और इसका जो परचेसिंग है मैं आपको बिल दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये जो है फ्लिपकार्ट से ख़रीदा हुआ है और इसका प्राइस जो है यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। देखिए 15,000 जो है इसका प्राइस है। तो जो भी हो एनीवे ये सब हटाइए। और दोस्तों यहाँ पे अभी हम लोग जो है इसका अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, तो उसके पहले जो बॉक्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो बॉक्स जो है बहुत ही बढ़िया बॉक्स है एकदम जो है बहुत ही अच्छा इसका बिल्ड क्वालिटी है जो भी हो। और इसके पीछे जो है आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पे जो है इसका प्रोसेसर जो है इंटेल का प्रोसेसर दिया हुआ है। 2.5 गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर है इसमें और यहाँ पे जो है 4G है। 128 GB का जो है इसका इंटरनल मेमोरी दिया हुआ है। एंड्रॉयड है। 5.5 इंच का डिस्प्ले दिया हुआ है, हेडसेट दिया हुआ है और वाइट जो है इसका केस है। तो एनीवे ये सब तो हो गया। यहाँ पे IMEI नंबर जो भी है दिया हुआ है, मेड इन चाइना बड़ा बड़ा जो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो एनीवे ये सब जो है हम लोग छोड़ देते हैं फ़िलहाल और चलते हैं हम लोग अनबॉक्सिंग की तरफ। तो ये बॉक्स को हम लोग यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से जो ये ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे ये ओपन हो जाने के बाद देखिए यहाँ पे बॉक्स कंटेंट क्या क्या दिया है। यहाँ पे एक स्ट्रिप दिया हुआ है जो आपका मोबाइल के साथ लग जाएगा। तो इसको हम लोग साइड कर लेते हैं। यहाँ पे जो है आपका इसका चार्जर थोड़ा बहुत ही जो है दूसरा क्वालिटी का दिया हुआ है। यहाँ पे इसका जो एक चार्जर का माउंट दिया हुआ है जो हम लोग का इंडियन प्लग पे लगता है। और यहाँ पे इसका हेडफोन दिया हुआ है, बहुत ही जो है बढ़िया है। जो हम लोग का आसूस का फ़ोन में हेडफोन मिल रहा है, पहले मिलता नहीं था। मेरा भी मैक्स है, जेनफोन मैक्स, तो उसमें नहीं था। यहाँ पे बॉक्स कंटेंट में और मिल रहा है। यहाँ पे आपका जो USB केबल आपका इसमें चार्ज भी होगा और आपका डाटा केबल भी ये सपोर्ट करेगा। सेकेंडली इसमें कुछ जो है आपका प्लग्स दिया हुआ है, जो अगर ये आपका ठीक नहीं होता है तो इसके साथ आप जो है इसको स्पेयर यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे इसका जो है प्लग कुछ इस तरीके का इसका प्लग है। तो इसको हम लोग निकाल लेते हैं। तो ये कुछ तरीके यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है। तो ये जो भी है हो गया, इसको हम लोग बाद में देखेंगे। और बॉक्स कंटेंट में क्या है, ये आपका हैंडसेट है जो है आपको यहाँ पे दिख रहा है, पहले दिख गया था। तो इसको हम लोग साइड कर देते हैं। और बॉक्स कंटेंट में क्या है, यहाँ पे कुछ पेपर्स वाला है, कुछ यहाँ पे वारंटी कार्ड है और आपका यहाँ पे जो है आपका स्टिकर लगा हुआ है। तो ये एनीवे ये सब छोड़ देते हैं, हम लोग बॉक्स को साइड कर देते हैं। जी हाँ, तो यहाँ पे इसका चार्जर जो है सबसे पहले यहाँ पे जो ये देखने लायक चीज़ है, इसका चार्जर जो है दोस्तों यहाँ पे देखिए इसमें एक पिन दिया हुआ है और इसका यहाँ पे ग्रुप दिया हुआ है जो इसके साथ लग जाएगा। तो चलिए हम लोग एक बार ट्राई करते हैं। जी हाँ, इस तरीके का, ठीक है। तो ऐसे ही ये जो है इसका चार्जर कनेक्ट हो गया। उसके बाद ये जो है आपका यहाँ पे डाल सकते हैं। तो ये तो हो गया, ये भी हो गया और देखने लायक कुछ है नहीं। उसके बाद आता हम लोग का जो है हैंडसेट। तो दोस्तों इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं सबसे पहले। जी हाँ दोस्तों, तो ये हम लोग ओपन कर लिया। तो ओपन करने के बाद यहाँ पे इसका बिल्ड क्वालिटी के बारे में बोला जाए तो बहुत ही अच्छा बिल्ड क्वालिटी है जो है जेनफोन में हमेशा मिलता है हम लोगों को। वाइट कलर का केस दिया हुआ है। इसमें आपका पीछे जो है रियर कैमरा है 13 मेगापिक्सल का। इसमें कुछ लिखा है 3x ऑप्टिकल जूम है विद OIS। 13 मेगापिक्सल का कैमरा दिया हुआ है जो है आपका f2.7 के साथ आता है 4.8 तक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डुअल फ्लैश है। लेज़र यहाँ पे जो है इस पर आपका लेज़र आता है जो आपका इमेज को कितना दूर पे है नहीं वो यहाँ पे नापने के लिए दिया हुआ है। तो ये सब जो है यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे और एक चीज़ है, देखिए यहाँ पे इंटेल का इनसाइड वाला जो है लोगो दिया हुआ है क्योंकि इंटेल का प्रोसेसर इसमें यूज़ किया गया है। तो ये सब हो जाने के बाद यहाँ पे आसूस का ब्रांडिंग है। ये एक यहाँ पे कुछ ग्रिप ऐसे पकड़ने के लिए शायद ये ग्रिप दिया हुआ है इसमें। और इसका साइड में बटन्स के बारे में बात किया जाए तो यहाँ पे एक आपका कैमरा का जो है शटर बटन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऐसे करके आप अगर फ़ोटो खींचना चाहते हैं तो खींच सकते हैं। रिकॉर्डिंग का बटन दिया हुआ है, उसके बाद पावर बटन है और वॉल्यूम बटन है। ऊपर में दोस्तों ये माइक है और यहाँ पे आपका हेडफोन का जैक है और नीचे की तरफ भी एक माइक दिया हुआ है। और यहाँ पे जो है आपका स्ट्रिप यहाँ पे दिया था वो स्ट्रिप यहाँ पे लगाने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। और नीचे जो आपका नॉर्मल सा प्लग आपका चार्जिंग पोर्ट है, ठीक है। तो अभी चलिए इसको ऑन कर लेते हैं। ये फ़ोन हम लोग का जो है अभी ऑन हो गया है। इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो ओपन करने के बाद हम लोग का सबसे बड़ा जो काम है वो है यहाँ पे हम लोग का फ़ोन का डिटेल्स जानना। तो हम लोग सेटिंग्स में आ गए, एकदम नीचे चला जाइए। तो अबाउट में देखते हैं हम लोग को क्या मिलता है। यहाँ पे एंड्रॉयड जो लॉलीपॉप 5 मिल रहा है यहाँ पे, जो कि शायद यहाँ पे अपडेट मिल गया होगा।
मैक्सिममली सब जेनफोन में मिल गया है। तो ये एक चीज़ है इसमें। और इसका जो है रैम, इसमें 4 GB का रैम दिया हुआ है, लेकिन अभी सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुआ इसलिए मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ आपको। सेकेंडली है इसमें जो है आपका जो स्टोरेज है, तो यहाँ पे चलते हैं स्टोरेज पे। तो स्टोरेज पे चलने के बाद देखिए यहाँ पे ध्यान से, यहाँ पे दोस्तों स्टोरेज आप देख सकते हैं 128 GB का जो है इंटरनल स्टोरेज यहाँ पे दिया हुआ है। और इसका जो है मैक्सिमम एक्सटर्नल कैपेसिटी जो है 1 TB तक है, मतलब आप एक जो है हार्ड डिस्क यहाँ पे लगा सकते हैं। तो इसके बाद एक रिव्यू वीडियो मैं बनाने की कोशिश करूंगा जिसमें आपको दिखाऊंगा कि हार्ड डिस्क मतलब 1 TB का हार्ड डिस्क इसमें सपोर्ट होता है या नहीं। इसका टच पैड ASUS का टच पैड नॉर्मली जो है बहुत ही अच्छा रहता है, तो इसके बारे में कुछ बात नहीं किया जाए तो ही अच्छा है। इसमें सबसे ख़राब चीज़ जो मुझे लगा, एक ख़राब चीज़ जो है वो है यहाँ पे इसका सिंगल सिम स्लॉट। इसमें डुअल सिम सपोर्ट नहीं करेगा, इसमें सिंगल सिम स्लॉट है। और जबकि ये लॉलीपॉप में है तो इसका जो है वोल्टी नहीं है, ओनली LTE है। और इसका जो कैमरा है बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा मतलब क्या बोलूँ, इसमें नॉर्मल से जो हम लोग का 13 मेगापिक्सल कैमरा है वैसा ही है, लेकिन इसमें जो है मैक्सिमम जूम का जो है कैपेसिटी दिया हुआ है। तो यहाँ पे जूम के लिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। जैसे ही आप नॉर्मली अगर मान लीजिए फ़ोन खरीद के ऑन किया तो आपका जो है 3x ही जूम मिलेगा, लेकिन आप यहाँ से जो है जाइए, आपका मेनू में जाइए, ये देखिए डिजिटल जूम। तो दोस्तों यहाँ पे डिजिटल जूम ऑन करने के बाद क्या होता है आप यहाँ पे देख लीजिए एक चीज़। मान लीजिए मैं कुछ चीज़ के ऊपर एक जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये चीज़ है, तो इसको अगर मैं जूम करता हूँ तो ये 3x जूम होने के बाद स्टॉप हो जाता है ऑटोमेटिकली। फिर अगर मान लीजिए इसको मैं और जूम करना चाहूँगा तो ठीक से आप देखिए यहाँ पे 12x जूम हो रहा है, 12x तक यहाँ पे जूम ये हो रहा है। और इसका फ़ोटो क्वालिटी जो है कुछ उतना भी ख़राब नहीं है। हम लोग कुछ फ़ोटो यहाँ पे खींचे थे, तो ये फ़ोटो कुछ आपको लास्ट में दिखा दूँगा। और फ़ोन के बारे में क्या बोला जाए, इसमें 3000 का बैटरी दिया हुआ है, एंड्रॉयड 5 है, आपको 4 GB का रैम है, 128 GB का जो है इंटरनल मेमोरी दिया हुआ है। जो है आपका इसका एक्चुअली जो प्राइस था वो है 37,000, लेकिन हम लोग जो परचेस किया इसका 15,000 से फ्लिपकार्ट से। इसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर ये मॉडल आपको पसंद आता है, ये फ़ोन आपको पसंद आता है, तो आप वहाँ से जो है जाके खरीद सकते हैं। दोस्तों और कुछ यहाँ पे बोलने लायक है नहीं है, फ़ोन काफ़ी अच्छा है, हैंडी है, लेकिन वेट थोड़ा सा है, जबकि मेरा भी जो जेनफोन मैक्स है उसका भी वेट है। तो एनीवे वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हो और कोशिश करूँगा इसका एक रिव्यू वीडियो बनाने के लिए। तो उम्मीद रखता हूँ दोस्तों ये वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिल गया होगा। दोस्तों अगर पसंद आया ये वीडियो को तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और नीचे कमेंट में लिखना मत भूलिएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और ये फ़ोन कैसा लगा नहीं लगा। फिर मिलूंगा दोस्तों कोई ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।